डिस्क पॉलिश होने वाली है इसकी और इसके ब्रेक पैड फिनिश है। इसके ब्रेक पैड ओपन करेंगे। सबसे पहले इसकी जो ये पिन है ये निकालेंगे। ये निकालने के बाद इसका ब्रेक पैड साइड की तरफ निकालेंगे। ये पिस्टन है, इनको हम पीछे करेंगे चारों पिस्टन को, ठीक है। फिर इसके बाद ये ब्रेक पैड निकालेंगे। कर दिया और इसका डिस्क निकाल के ये रहा, ये डिस्क है।